कहाँ रहते हो? ओम प्रकाश दिल्ली। क्या करते हो? काम करता हूँ थोड़ा बहुत। इसको खिला। कब आई थी? एक हफ्ता हो गया। कहाँ? हवाली में ठहरा। खाना खिलाने तो खा लो, लोग खा रहे हैं, खा रहे हैं। या खा लो। आप जाइए, भोजन खाइए। अरे मानते नहीं है तुम, जाओ खा लो। भी खिला यही। क्या काम करते हो? कपड़े का। जमा खा जाओ। तो खाते नहीं है, फलार आलू दे दो, फलार तो आलू दे दो से आए, आलू ले जा। पूरा भेजो वहाँ, वो 50 का लगा के ला। बच्चों को दे देता है। हाँ जी, आप